ये देखो ये आए हैं भोपाल का बहुत ही फेमस बुरहानपुर जलेबी सेंटर। तो देखते हैं और यहाँ की ट्राई करते हैं कैसी लगती है। बनने जा रही है मावा जलेबी, है ना? बनाइए भैया, बनने जा रही है। वाह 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 वाह, घी में तैरती हुई जलेबियाँ, मावे डालडा घी। भाई जिसको भी जलेबी पसंद है ना, अपने दोस्त को टैग करो जिस दोस्त को जलेबी पसंद है। देख रहे हो भाई कैसे पलटा, कैसे पलटा होगा। भाई ये बिल्कुल हो गई ना भैया, लगभग लगभग हो गई ना ये। देख लो भाई, अब ये जाएगी चाशनी में। देख सकते हो आप, बन चुकी है, ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। ये देखो आप, ये अब जाइए चाशनी में। हाँ रेडी हो गई है। ये हम लेंगे और इसको खा के देखेंगे कि कैसी लगती है भाई। तो दीजिए भैया। भाई मेरे पास आ गई है बुरहानपुर एमपी की, एमपी में नहीं भोपाल, एमपी सबकी स्पेशल बुरहानपुर की मावा वाली जलेबी, जो कि मेरी पर्सनली बहुत फेवरेट है। आगे देखिए, रस से भरी हुई, मज़ा आ गया। आप कभी भी अपने एरिया में बुरहानपुर जलेबी दिखे ना, जरूर आके ट्राई करना मावा जलेबी की, मज़ा आ जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके आना और वीडियो को लाइक करना। अच्छी लगे।